भाई सुन, डेली जिम जा रहा हूँ, 500 क्रंचेस भी कर लेता हूँ, पर मेरे एब्स क्यों नहीं बन रहे हैं? हम सब ये सुनते आ रहे हैं एब्स आर मेड इन द किचन, एंड दैट इज ट्रू, बट वैसे नहीं जैसे आप लोग समझ रहे हैं। ज्यादातर लोग ये समझते हैं दे नीड ए परफेक्ट डाइट, नो कार्ब्स, नो फैट एंड नो फन, एंड दिस इज रॉन्ग। पहले ये समझो, एवरीबडी हैज एब्स। मेरे पास, आपके पास, हर किसी के पास एब्स हैं, बट दे आर नॉट विजिबल, दे आर हिडन अंडर द फैट। चलो पहले थोड़ा सा मैथ समझते हैं। इन मैन 12 से 15% बॉडी फैट पे हमें एब्स विजिबल होना शुरू हो जाते हैं। एट 10 to 12% बॉडी फैट पे दे आर क्लियरली विजिबल। जब बॉडी फैट परसेंटेज 8 से 10 की रेंज में आता है, यू कैन सी द श्रेडेड एब्स इन मेन। इन वुमेन 18 से 22% बॉडी फैट परसेंटेज पे एब्डोमिनल मसल्स स्टार्ट शोइंग। 16 से 18% बॉडी फैट परसेंटेज पे दे आर क्लियरली विजिबल, एंड व्हेन द फैट परसेंटेज goes to 14 to 16% range, you can see the shredded abs. And how you can achieve this number?